हाय एंड वेलकम टू माय व्लॉग। आज बाहर बहुत ज़बरदस्त मौसम है। टोरंटो दिसंबर में अगर आपको 10 डिग्री टेम्परेचर मिल रहा है, 10 डिग्री सेंटीग्रेड्स, तो इसका मतलब है कि व्लॉग बनाना ज़रूरी है। काम भी है कुछ, तो व्लॉग भी बन जाएगा। और जो दिन बिज़ी होता है उस दिन व्लॉग बनाना बहुत आसान होता है, और जिस दिन आपके पास ज़्यादा काम नहीं है करने को तो उस दिन ज़रा मुश्किल होता है व्लॉग बनाना। उस दिन थोड़ी ज़्यादा क्रिएटिविटी निकालनी पड़ती है, तो काम भी करते जाते हैं और व्लॉग भी बनाते हैं। आज का पहला टास्क ये है कि गाड़ी वॉश करवानी है। अंदर से वैक्यूम करना है, बाहर से वॉश करवानी है। 1 घंटा लगा है मुझे टोरंटो डाउनटाउन से अपनी ये कार वॉश पे आते हुए, विच इज़ इनसेन। इतना ज़्यादा ट्रैफिक था, ऑल्दो ये 20 मिनट्स की ड्राइव है और काफ़ी चिल ड्राइव है। सो या अब प्लान ये है कि कार वॉश करवानी है और उसके बाद अंदर से वैक्यूम करके फिर निकलना है वापस डाउनटाउन। जो मेजर काम है आज का वो बेसिकली है एक कुछ स्ट्रीट फोटोग्राफी करनी है, जस्ट टू ट्राई आउट अ न्यू पीस ऑफ इक्विपमेंट। बट हो कुछ ऐसा रहा है कि इस वक्त इट्स गोल्डन आवर, और अब देखते हैं डाउनटाउन जाने में कितना टाइम लगेगा, क्योंकि कार वॉश की लाइन भी काफ़ी लंबी है। प्लान्स डोंट ऑलवेज वर्क आउट, समटाइम्स दे डू। तो देखते हैं। कार वॉश तो बहुत जल्दी हो जाएगा। इधर क्यों आता हूँ, ये टचलेस कार वॉश है, गुड फॉर माई टेस्ला, राइट। पेंट शेंट ख़राब नहीं होता। और अंदर से क्विकली वैक्यूम कर लेंगे और उसके बाद देखते हैं कि कितना टाइम बताता है डाउनटाउन पहुँचने में। गाड़ी पार्क करेंगे, क्योंकि मैं डाउनटाउन में सेंटर में ही रहता हूँ, तो आई जस्ट नीड टू स्टेप आउट, डू सम स्ट्रीट फोटोग्राफी। कुछ लोकेशंस ऑलरेडी मेरे माइंड में है, वो करेंगे। नई पीस ऑफ इक्विपमेंट क्या है, ऑब्वियसली वो मैं आपको पहुंच के बताता हूँ। गाड़ी में कैमरा बैग खोलना ना। फाइनली कार वॉश एंटर कर लिए और काफ़ी लंबी लाइन थी। इट्स गोइंग टू टेक 2 मिनट, और उसके बाद फिर वैक्यूम करते हैं गाड़ी को। टेस्ला में एक फीचर है बेसिकली कार वॉश मोड का, और आप जिस कार वॉश मोड एंटर करते हैं उसके बाद गाड़ी को ये खुद ही न्यूट्रल में डाल देता है, फ्री रोल इनेबल कर देता है, और स्पीड वगैरह सारा कुछ, डोर्स लॉक, विंडोज़ वगैरह, वाइपर्स ऑफ कर देता है। अब चलते हैं डाउनटाउन, कुछ फोटोग्राफी करते हैं, ट्राई आउट द न्यू कैमरा बेसिकली। इट्स अ Fujifilm XT-30 2, और इसका रिज़ल्ट बहुत डिफरेंट है फ्रॉम अदर कैमराज, और ये स्ट्रीट फोटोग्राफी कम्युनिटी में काफ़ी फेमस हुआ है। चल के कुछ स्ट्रीट फोटोग्राफी करते हैं। आई होप कि जब तक हम डाउनटाउन पहुँचे तो लाइट इनफ हो। बट लेट्स गो टेस्ट इट आउट। वापस पहुंच गया हूँ, गाड़ी पार्किंग में खड़ी की है, और अब कैमरा इक्विपमेंट पकड़ते हैं गाड़ी से और बाहर दौड़ लगाते हैं, क्योंकि सनसेट होने वाला है। तो लेट्स गेट सम स्ट्रीट फोटोज़, चेक करते हैं क्या रिज़ल्ट्स हैं। वैसे ये तो हो नहीं सकता ना कि आप गाड़ी धुलवाएं और ये कारनामा ना हो। एनीवेज, दैट्स लाइफ, राइट। फाइनली आउट ऑन द स्ट्रीट्स, और क्योंकि मौसम बहुत अच्छा है, जब सुबह निकले थे तो 10 डिग्री था, अब तकरीबन 7-8 डिग्री है। सो थोड़ी ठंड हो गई है, बट
टोरंटो की विंटर्स के लिहाज से बहुत अच्छा मौसम है। सो अच्छे मौसम का फ़ायदा ये है कि बहुत ज़्यादा लोग निकले होते हैं बाहर, विच मीन्स फोटोग्राफी विल बी इवन मोर फन, राइट? क्योंकि बहुत ज़्यादा कैरेक्टर्स मिल जाएंगे आपको। बट लेट्स सी, लाइट थोड़ी कम रह गई है, कपल ऑफ ब्लॉक्स आगे पॉइंट है जहाँ मैंने सोचा था कि फ़ोटोग्राफी करूँगा उस एरिया में, सो वहाँ पहुँचते हैं। जैसा मैंने कहा था बहुत ज़्यादा कैरेक्टर निकले होते हैं। टाइम टू टेक आउट द कैमरा। कैमरा निकालते हैं एंड लेट्स टेक सम फोटोज़। सो ये रहा हमारा Fuji XT-30 इस पे अभी किट लेंस है 18-55 और या टाइम टू यूज़ इट। सो इट्स बिन क्वाइट अ डे। टोरंटो में हमेशा रेस अगेंस्ट टाइम होता है टू गेट थिंग्स डन। स्ट्रीट फोटोग्राफी भी हो गई, गाड़ी भी साफ़ हो गई, अब काम रह गया एडिटिंग का। तो एक ट्रिक जो मैंने सीखा टू डू स्ट्रीट फोटोग्राफी, यू नो, आप कॉन्शियस होते हो, लोग भी कॉन्शियस होते हैं कि यार आप उनकी तस्वीरें खींच रहे हो। सो द बेस्ट ट्रिक इज़ टू प्लेस योर कैमरा अराउंड हेयर एंड देन जस्ट क्लिक क्लिक क्लिक। सो इस साइड पे आपने कैमरा रखना है अपने चेस्ट पे एंड देन जस्ट टेक फोटोज़ एज यू वॉक, नो वन विल नोटिस। So that's it from the streets of Toronto. ट्रैफिक में फंसे, फोटोग्राफी भी हो गई, नई इक्विपमेंट भी चेक हो गई। अब जो काम रह गया है वो है टू एडिट दिस व्लॉग एंड एडिट दिस फोटोग्राफ्स। कोशिश करते हैं कि कम से कम एडिटिंग करें और देखें कि आउट ऑफ कैमरा रिज़ल्ट कैसा है, क्योंकि उसकी काफ़ी तारीफ़ें सुनी हैं। इस कैमरे का जो सबसे अच्छा फीचर या मतलब जिस वजह से लोग परचेज़ करते हैं ये कैमरा इज़ इट्स वेरी लाइक क्लोज टू फिल्म फोटोग्राफी। अगर आप फोटोग्राफी में इंटरेस्टेड हैं तो यू वुड नो कि फिल्म फोटोग्राफी इज़ मेकिंग अ ह्यूज कमबैक। और मेरे पेंटेक्स K2 की भी वीडियो अपलोडेड है विच इज़ लाइक अ डेकेड्स ओल्ड फिल्म कैमरा, 45-50 ईयर ओल्ड फिल्म कैमरा। वो भी लिंक कर दूंगा वीडियो में और इसका रिज़ल्ट देखते हैं फ़िलहाल। I use the inbuilt film simulations in this camera, जो Fujifilm XT-30 के अंदर built-in simulations हैं फिल्म की। black and white है और Kodak Chrome है, color is Kodak Chrome, I think came out really nice. ये pictures जो हैं are some of my favorites from today's walk. बाकी मैं अपने Instagram पे अपलोड करता रहूँगा। I really like how the light came out इसमें, और black and white में भी even grain थोड़ा strong है, I like that. और especially with movement I think grain मज़े का लगता है। Do like, subscribe and see you in the next vlog.